तो गाइज़ ये है मेरा स्टीलबर्ड एयर 1 हेलमेट। काफ़ी पुराना हेलमेट है और मैं इसमें आज जो है चिन कर्टन लगाने वाला हूँ जो कि यहाँ पे लगेगा। अभी मैंने जो है इसका कवर उतार दिया है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, ये इसका कवर है और मैं इसमें लगाने वाला हूँ ये आर्म स्लीव्स है, देख सकते हैं। और ये तो मैं इसको जो है कट करके जो है इसमें लगाऊंगा, इसके पीस में कुछ कुछ समय से ऐसे चिपका दूंगा। और एक सिंगल लेयर तो इसकी काफ़ी पतली होगी, तो इसलिए मैं जो है इसमें 2 लेयर जो है ये आर्म स्लीव्स का लगा दूंगा। और जिससे जो है मेरे जो व्लॉगिंग कैमरा है जो मैं इसमें फ़िट करता हूँ, बाहर की जो है नॉइज़ वगैरह कम हो जाएगी, इवेंट नॉइज़ वगैरह नहीं आएगी। तो मैं आपको जो है इसको ऐसे करके फ़िट करके फिर आपको दिखाता हूँ प्रॉपर। यहाँ पे जो है ग्लू लगा के इसको चिपका देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कैसा लगता है। तो लेट्स सी। तो फाइनली गाइस चिन कर्टन कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, देख सकते हैं आप। और मैंने इसको जो है पूरा फेविक्विक से चिपकाया है और ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है आपको कुछ ऐसा दिखाई दे रहा होगा। एंड अब मैं इसको जो है आपको हेलमेट में फिट करके दिखाता हूँ। तो फाइनली गाइस मैंने जो है अपने हेलमेट में चिन कर्टन लगा दिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे चिन कर्टन मैंने फिट कर दिया है और आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं कैसा लग रहा है इधर से चिन कर्टन। और नॉर्मली जो हेलमेट में चिन कर्टन आता है वो यहाँ तक आता है, बट मैंने प्रॉपर जो है यहाँ तक फिट कर दिया है और कुछ ऐसा दिख रहा है मेरे हेलमेट में। और मैं आपको पहन के भी दिखा देता हूँ कि तो आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसा लग रहा होगा। लाइक चेक कर सकते हैं आप, इतना ये जो है कवर कर रहा है मेरे चिन को और काफ़ी सही है। और जो है अब जो है विंड नॉइज़ वगैरह जो है यहाँ से कवर नहीं होगी। तो अब जो है यहाँ से कोई भी किसी भी तरह की जो है विंड नॉइज़ वगैरह नहीं आएगी मेरे जो एक्शन कैमरा का माइक है उसमें। और यहाँ मेनली हल्की फुल्की आवाज़ आएगी मेरे माइक में, तो फिर वो जो है थोड़ी बहुत बाहर का साउंड आएगा, लेकिन जो विंड डिस्टॉर्शन वगैरह होता है, नॉइज़ डिस्टॉर्शन वगैरह होता है, वो नहीं आएगा इसमें, वो कैप्चर नहीं होगा। एंड काफ़ी सही है। और आप मेरे हेलमेट का लुक देख सकते हैं अभी कैसा दिख रहा है, देखो। और कुछ अभी ऐसा दिख रहा है मेरे हेलमेट का लुक। और मैंने यहाँ पे जो है ब्लूटूथ डिवाइस भी लगा रखा है। और अभी मैंने जो है इसमें वाइट वाइज़र लगा रखा है क्योंकि अभी बारिश का मौसम है और अभी ब्लैक वाइज़र लगाने का मतलब कोई बनता नहीं है, इसलिए मैंने वाइट वाइज़र लगा रखा है। और बाकी इतना ही था गाइस आज की इस वीडियो में। फिर से मिलते हैं कुछ ऐसी छोटी मोटी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।